दोस्तों इस बार का न्यू ईयर आप नेपाल में मनाना चाहते हैं और कंफ्यूज हैं कहाँ पे जाएं, किस लोकेशन पे घूमें। चलिए मैं आपको लेकर चलता हूँ एक ऐसे हिडन प्लेस पे जो नेपाल का स्वर्ग कहा जाता है। ये है नेपाल का बंदीपुर। यहाँ पे आने के बाद में आपको बिल्कुल ऐसे फील होगा कि मैं यूरोपियन कंट्री में आ गया हूँ। यहीं पे आपको देखने को मिलेगा ग्रेट वॉल ऑफ नेपाल। थानी माई का मंदिर है पास में और देख सकते हैं यहाँ पे पिकनिक मनाने का यानी न्यू ईयर मनाने का काफ़ी खूबसूरत लोकेशन है। और बंदीपुर स्ट्रीट सिटी का ये व्यू देखिए कितना खूबसूरत है। और यहाँ पे फूड में आपको हर एक तरह का फूड मिल जाएगा, ड्रिंक मिल जाएगा।